क्या करत तनी रे भैया का करतनी तोरा के भगा के हम लिया दनी यूपी से बिहार में आए हां आ खाए के ठेकान नहीं के हां आ तू मर हे तरा ये तरह है तरह क्या करत तनी सब हमरा समझ में नहीं थे आवत जानत नहीं खा वीडियो न बनातन वीडियो अब वीडियो से बहुत पैसा मिलेला वीडियो से हां वीडियो बनाला से पैसा हां खैदी बनेदी तबे ना पैसा मिली हम तोरा के बना के खियो बानी कमा के लियो तो बानी यही से हम हमारा शादी कर जाऊ अरे तो समझ तू कमा तोड़ा हमके पता बा तो हमहू कहे तू का मिल के कहा के वायरल हो जाए के ना नेटवर्किंग काम कभी तू गाना पढ़ावा ये खाना पैसा बड़ा छाप दे साला हां तेरा बहनी के पार्टी कर हम संतोष पागल ना है देखला ना दीदी जन गोलिया पैके से ना वो वीडियो बनावेला रे वो हमारी इंस्टा पर मैसेज करेली इंस्टाग्राम पर हां आजकल दुनिया में इंस्टाग्राम पर ट्रेंडिंग आदमी होता है ना वायरल होता है ना हां ट्रेंडिंग कहला ट्रेंडिंग उहे ट्रेंडिंग हां खूब मजा आया क्यों रे ए भैया काहे अरे सारवा तो है रास्ता में तोहनी का का करत लस ये भैया रास्ता होता ना बते सरकार दिया के रास्ता बता आगलवा में जाई आए तो देख के ना आई तो आग में होगा देख के ना आई तो तू हम देखिए क्या करेंगे चा चका कलुनिया धर के चाप दिए तो हम रोते रो सरवा कहीं का मोर अच्छा ये सर अब यार आखिर है का देखत हो भाई देखा तनी तो अंजना का रंग आगे आओ आगे अब अरे सारा कोबेले ऐसे ऐसे काहे करत रहल करे अरे वीडियो बना दे आज आपने ना मुझे वीडियो बनाईली प्रोफाइल बनवा के रखी हां हमहू कइले बानी इनका नाम बताई हां ना बताई मिर्गिया वाला की तू इनका नाम जानत नहीं ये कहने वाली गुंजा चलो चले वाला भाई हां हां हाँ लाइव में आवे ले रात के तय में है रास्ता में तू क्या करता लिया कहीं के मर दे ये भैया देखो क्या देखी तो क्या कही हो ये भैया देखो हम शादी के लिए इनकरा से भाग के जान लो लव मैरिज शादी है कोर्ट से जान लो आ यही पर तुम्हारा से हां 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 क्यों रे कहावत है कोई ना लंगूर के हाथ में हुर हुर के हाथ में लंगूर कैसे तो कहा जाला मत हम कोई नहीं क्या होत मत कहा जा लंगूर के हाथ में अंगूर अच्छा ते सारा कहीं के तोरा लेखा बानर कैसन कैसन मिल गेली परी रे उठा के लिए ले बेटा से भैया हम जाता नहीं गोला तन ठीक बा हां फॉलो कर दिया आ तनी सपोर्ट करी है ना हो क्यों हमारा तो का कुछ कर लो का कॉल ये बहुत ठीक है हैं बहुत ठीक है हमारे बारे में ठीक है कहली कबो सोचली त ठीक है काहे से कि तोहर पैंट एकदम ठीक लागत की बना हां कौन ची इनकर पैंट देख लो हम के यहाँ तो 2-4 दिन से खइले नहीं खा जा दुनु ना भैया पेटवा भीतर में है गोइल बना आ सुनो ना चलो ना हम घरे खाना खिया दे हां चलो लिया कहीं के अरे कौन चले के हो चल कुछ खा पी ले अच्छा कुछ ले बना ना हमनी से ए मत देख हम मड़ाई बहिन में रही हो जा दुनु जाना हम और हम इनकर संग रील बनाई हां सपोर्ट न कई आप हम और बनाई ना रील वीडियो बनाया वीडियो बनाई हम अपन मोबाइल में हम YouTube पर काम करी ना सही हां थोड़ा यूट्यूबर हम हां भाई आए ट्यूबर हवा हमार भैया बड़का ही हम वहां के मान ले के छींगा हां ठीक है चलो तो भैया चला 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 चल जाए चल के आ जा कहां जीबो चलो सारा कहीं का लड़की भगैले वाला हम तारा के अपना घरे लिया जाई चुतिया हई हां जा दो भैया चलो आज हो दादा बचाओ पतर की अरे आज हंसा तली हंसा भी अरे सर भाई हम गोड़ धरती अरे उठा चल गाने पर दोनों जना एरिया में लोकल जाहित त दोनों जना के गाड़ दे दौड़ रे भैया भाग करे